और आज मैं देख रहा हूँ कि साकी जुनैदी के एक एक शेर की चुभन हमने अपने दिल के गहराइयों में महसूस की है। ये शायर की कामयाबी की दलील है। आइए अंदाज मैं जनाबे साकी जुनैदी के बाद भिवंडी जो हमारे पड़ोस का एक शहर है वहाँ पर एक शायर जनाबे शब्बीर साज एक ऐसी शख्सियत जो उर्दू की पूरी मोहब्बत में अपनी तमाम जिंदगी को जनाबे शब्बीर साज को इन अशार के साथ दावत सुगम देता हूँ कि क्या लुत्फ तारुफ में पंडार अगर बोले तहजीब हुनर ये है खुद मुझसे हुनर बोले और हक कोई हकीकत में हक उसका है जो मुनिस तहजीब से बोले और बेखौफ वतन बोले। जनाबे शब्बीर साज से गुजारिश करता हूँ आज का तस्वीर एक मतलब और चंद शेर पेश खिदमत है। मिजाज अपना बनाए रखना बस इतना करना मिजाज अपना बनाए रखना बस इतना करना वफा की महफिल सजाए रखना बस इतना करना बस इतना क्या बात है। वफा की महफिल सजाए रखना बस इतना करना बस इतना करना। फिर देखिए इरशाद मैं लिख रहा हूँ जहाने दीदावली का नगमा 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 नकाब रुख से उठाए रखना बस इतना बस इतना करना क्या बात है क्या बात है क्या कह रहे नकाब रुख से उठाए रखना बस इतना करना बस इतना करना। शेर देखिए शिकस्त देनी है दोस्तों शिकस्त देनी है दोस्तों सर फिरी हवा को हाँ हाँ शिकस्त देनी है दोस्तों सर फिरी हवा को चरागे उल्फत जलाए रखना क्या बात है बस इतना करना वाह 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 चरागे उल्फत जलाए रखना इतना करना बस इतना करना। शिकस्त देनी है दोस्तों सर फिरी हवा को चरागे उल्फत जलाए रखना बस इतना करना बस इतना करना। मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल खून हो रहा है मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल खून हो रहा है मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल खून हो रहा है लहू नजर में छुपाए रखना बस इतना करना लहू नजर में छुपाए रखना बस इतना करना नजर में छुपाए बाबा बस इतना करना। मैं जानता हूँ तुम्हारा दिल खून हो रहा है लहू नजर में छुपाए रखना बस इतना करना। वो ताजिरान जमीर बोली लगा रहे हैं वो ताजिरान जमीर बोली लगा रहे हैं तुम अपनी गैरत जगाए रखना बस इतना करना तुम अपनी गैरत जगाए रखना बस इतना करना वो ताजिराने जमीन बोली लगा रहे हैं तुम अपनी गैरत जगाए रखना क्या बात है क्या बात बस इतना करना। एक मतलब और दो शेर इरशाद इरशाद याद रफ्ता ने मुझे घेर लिया शाम के बाद याद रफ्ता ने मुझे घेर लिया शाम के बाद शाम के बाद दर्द फिर जाग उठा सीने में शाम के आराम के बाद वाह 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 दर्द फिर जाग उठा सीने में आराम के बाद आराम के बाद। शेर देखिए चीखने वालों की आवाज कहाँ जाती है चीखने वालों की चीखने वालों की आवाज कहाँ जाती है
कितना सन्नाटा नजर आता है कोहराम के बाद। हाय हाय हाय, क्या बात, सन्नाटा नजर आता है, क्या सवाल खड़ा किया साहब, वाह कोहराम के बाद, क्या बात है, क्या बात है। ठीक है, पेश है एक मक्ते का शेर है, शाद रुसवाई में शोहरत भी छुपी होती है, शाद रुसवाई में शोहरत भी छुपी होती है, शख्सियत मेरी निखर आई है इल्जाम के बाद। वाह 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 वाह, शख्सियत निखर आई है, शख्सियत मेरी निखर आई है इल्जाम के बाद। वाह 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 वाह, एक मतलब गजल के चंद शेर इरशाद, ये क्या हुआ कि चाहतों का रंग सब निकल गया, ये क्या हुआ कि चाहतों का रंग सब निकल गया, ये क्या हुआ कि चाहतों का रंग सब निकल गया, बदल गया है तू कि तेरा आईना बदल गया। क्या बात है, बदल गया है तू कि तेरा आईना बदल गया, जो रंजिशों की गर्द से अटा हुआ था आईना, जो रंजिशों की गर्द से, जो रंजिशों की गर्द से अटा हुआ था आईना, गले मिले हो तुम तो सब गुबारे दिल निकल गए। क्या बात है, क्या बात है, वाह, गले मिले हो तुम तो सब गुबारे दिल निकल गया, शिकस्त दे गया है किसका दर्द मेरे जब्त को, शिकस्त दे गया है किसका, शिकस्त दे गया है किसका दर्द मेरे जब्त को, वो कौन अश्क बन के मेरी आंख से उबल गया, क्या वो कौन अश्क बन के मेरी आंख से उबल गया। शुक्रिया, वाह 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 वाह, जनाबे शब्बीर साहब साहब भरपूर गजल हमारे महफिल मुशायरे में पेश कर रहे थे। गज़ल का तो यही इल्तिज़ाम है, इफ्तिखार आरिफ ने कहा कि उसी को बात न पहुँचे जिसे पहुँचनी हो, उसी को बात न पहुँचे जिसे पहुँचनी हो, ये इल्तिज़ाम भी अर्ज़ हुनर में रखा जाए। गज़ल की बात करें तो मुझे गज़ल के ये शेर याद आते हैं कि खुशबू है सितारा है हवा है कि गज़ल है, खुशबू है सितारा है हवा है कि गज़ल है, तू मेरी मोहब्बत है अना है कि गज़ल है, ये रात की तन्हाई ये सरगोशी ये दस्तक दरवाजे पे ये बाद सबा है कि गज़ल है, झरनों का तरन्नुम है कि आवाज़ अदा की, रिश्ते हुए जख्मों की दवा है कि गज़ल है, और जिसने मुझे जीने का एक अंदाज़ दिया है वो मेरे बुजुर्गों की दुआ है कि गज़ल है।